इसको हम स्मार्ट हट, ये जो देख रहे हो स्मार्ट हट है वो, और अच्छे से खाना खा लेता है। आपको मैं लाइव वीडियो दिखा दूं। ये देख लो स्मार्ट हट है, मल्टीविटामिन विदाउट ऐड किया है, तो आप दे सकते हो खाने में। कितना आराम से खा रहा है। और साथ में बाजरे की रोटी। बस देख लीजिए कितनी जल्दी है अपना खाना फिनिश कर देता है। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, आप ही देख सकते हैं। इसको साथ में वेट गनर दे रहे हैं इडोन का, और स्मार्ट बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है वो दे रहे हैं। साथ में लिवर टॉनिक वो तो आपको देनी है।